देशभक्ति एक जुनून है, देशभक्ति एक जज्बा है। और सिर्फ 15 अगस्त या 26 जनवरी को देशभक्ति मनाने से हम अपनी देशभक्ति प्रकट नहीं कर सकते। सच्ची देशभक्ति होती है अपनी नैतिक और मूल जिम्मेदारियों को सच्चे मन से निभाने से। इसी के साथ मैं अपनी एक स्वयं रचित कविता आप सभी के सामने प्रस्तुत करना चाहती हूँ। मैं अपने देश की मिट्टी पर, अपने देश की इस पावन मिट्टी पर ये लेख कैसे ना लिखती और जहाँ आए बात देशभक्ति की मैं भला कैसे पीछे हटती। अगर बात की जाए देशभक्ति के इतिहास की, अगर बात की जाए देशभक्ति के इतिहास की, तो दिल दर्द से डूब जाता है, दिल दर्द से डूब जाता है। और अगर संक्षेप में पढ़ना शुरू करें तो एक कोरा पन्ना तो ज़रूर सामने आता है। हर किलकारी चीख चीख कर यही पुकार सुनाती है, हर किलकारी चीख चीख कर यही पुकार सुनाती है। कहीं विज्ञान कहीं इतिहास ये बार बार दोहराती है, कहीं विज्ञान कहीं इतिहास ये बार बार दोहराती है। और उन वीरों की, उन बलिदानों की वो अमर गाथा याद दिलाती है। भारत की परिभाषा अनेकता में एकता, विविध धर्म, विविध संस्कृति, अनेकों भाषाओं और परंपराओं की याद दिलाती है। और अगर छोटे शब्दों में बयां करना चाहूँ तो यही भारत की सभ्यता कहलाती है। अगर बात करूँ उन दिनों की जब चुनौतियों से भरी रात हुआ करती थी, अगर बात करूँ उन दिनों की जब चुनौतियों से भरी रात हुआ करती थी, थोड़ा या ज़्यादा ही सही, थोड़ा या ज़्यादा ही सही, मगर हर दिल में एक जिज्ञासा और हिम्मत मौजूद रहा करती थी। लोगों की विवशता तो देखो, लोगों की विवशता तो देखो, यहाँ अपनी ही बेटियों की लाशें ढोई जाती हैं, यहाँ अपनी ही बेटियों की लाशें ढोई जाती हैं। और इसी कश्मकश में न जाने कितनी जीती हुई बाजी आज भी हारी जाती है। हम क्यों नहीं समझते हैं, हर औरत, हर लड़की आपके ही किसी भाई की बहन, बेटी, माँ या पत्नी कहलाती है। हर औरत, हर लड़की आपकी ही किसी भाई की माँ, बहन, बेटी या पत्नी कहलाती है। पर फिर भी ना जाने क्यों हम ये बात आज भी नहीं समझ पाते हैं। मेरा देश महान है, मेरा देश महान है। और आखिर कुछ तो बात है मेरे वतन में, आखिर कुछ तो बात है मेरे वतन में, मेरे इस देश की मिट्टी में, जो आज भी आतंकी यहाँ कूद आते हैं मेरे देश में दफन होने के लिए। धन्यवाद। शाली है हम, जो हमें इतना भौगोलिक दृष्टि से संपन्न देश मिला है। पहाड़, नदियाँ, खेत खलियान, पठार और रेगिस्तान भी, विभिन्न संस्कृतियाँ, रंग बिरंगे त्योहार और इतनी सारी ऋतुएं। लेकिन क्या सिर्फ इन्हीं से बनता है देश? कौन बनाता है देश को? ये देश नहीं बनता केवल खेत खलियानों से, ये देश नहीं बनता केवल खेत खलियानों से, पहाड़ों से, मैदानों से या सिर्फ रेगिस्तानों से। ये देश बनता है तो बनता है यहाँ रहने वाले इंसानों से, ये देश बनता है तो बनता है यहाँ रहने वाले इंसानों से। ये नहीं मिलता केवल पतझड़ों या बहारों में, ये नहीं मिलता केवल पतझड़ों या बहारों में, गर्मी में या बौछारों में। ये नहीं केवल मौसमों में, ये नहीं रंग बिरंगे त्योहारों में। ये देश मिलता है प्रगत विचारों में, ठहरे संस्कारों में। ये है राम की, कृष्ण की जन्मभूमि, ये है राम की, कृष्ण की जन्मभूमि, यही है संतों की पावन कर्मभूमि। हमारी बुनियाद में तुलसी के दोहे कबीर की वाणी है, हवाओं में अजान गूंजती गुरबानी है। हमारी बुनियाद में तुलसी के दोहे कबीर की वाणी है, हवाओं में अजान गूंजती गुरबानी है। ये देश बनता है विधान बने सत्य वचनों से, वेदों से, पुराणों से। ये देश बनता है यहाँ बसे इंसानों से, ये देश बनता है यहाँ बसे इंसानों से। चाहे बांटो हमें जाति या धर्म में, चाहे बांटो हमें जाति या धर्म में, भाषा, प्रांत या किसी वर्ग में। जब देश पुकारता है तो वही बटा हर एक हिस्सा फिर एक हो जाता है। इतिहास हमारा प्रमाण है, विजय ही हमारे हर संघर्ष का परिणाम है। मुश्किलों में हम और निखरते हैं, हर स्वार्थ के आगे हम अपने देश को रखते हैं। देश बनता है ऋजु प्रणेता के परिणाम से, देश बनता है ऋजु प्रणेता के प्रयत्नों से, देश बनता है अविरत बलिदान से।
देश बनता है यहाँ बसते इंसान से, देश बनता है यहाँ बसते इंसान से। धन्यवाद। कविता का नाम सरहद पर सेना बैठी है। मैं कल भी था, मैं आज भी, फिर गम में डूबे शहरी क्यों, बेचैन न हो मायूस सा, सरहद पर सेना बैठी है। मासूमों की जान लेकर आतंकी सीना तानते हैं, लाचार है वो, दुश्वार है, सद्बुद्धि कहीं गवा बैठे। जिन पर गोलियां बरसाते हैं वो भी तो अल्लाह की नियामत है, बस फर्क बस इतना है वो जन्मे घर परोस में। जब जब दुश्मन ने ललकारा है तब तब उनको पछाड़ा है, आँख उठाकर देखे कोई उसे नयन मुक्त बना दे। ये सेना हिंदुस्तान की है, चाहत केवल बलिदान की। तुम सो सको सुख चैन से, जिम्मा संभाले सैनिक। रात तनिक लंबी तो सुबह अभी आती है, बेचैन ना हो मायूस ना, सरहद पर सेना बैठी। कविता का नाम देश की युवा पीढ़ी। कि मौजों के हैं हम साहिल, कि मौजों के हैं हम साहिल, खुशियों के आनंद हैं हम, आक्रोश में शेखर हमें, ज्ञान विवेकानंद हैं हम, और दयानंद के 4 वेद हैं, और किशन की गीता है, पतिव्रता नारी सावित्री और यहाँ की सीता है, अश्व पकड़कर श्री राम का लवकुश भी तन जाते हैं। 5 साल के बच्चे ज्ञानी ध्रुव यहाँ बन जाते हैं, 5 साल के बच्चे ज्ञानी ध्रुव यहाँ बन जाते हैं। और 1.25 अरब है आबादी, और 1.25 अरब है आबादी उस देश महान के युवा हो। अरे आँख मिलाओ दुनिया से तुम हिंदुस्तान के युवा हो, अरे आँख मिलाओ दुनिया से तुम हिंदुस्तान के युवा हो। दिल पर मत लेना बातों को कितने भी इल्ज़ाम लगे, दिल पर मत लेना बातों को कितने भी इल्ज़ाम लगे, प्रश्न चिन्ह लगे या फिर पूर्ण विराम लगे, चाहे खून से सींचना हो, चाहे खून से सींचना हो, सारा परिवेश बचा लेंगे। अरे भगत सिंह के वंशज हैं हम, बिकता देश बचा लेंगे, हम बिकता देश बचा लेंगे। देश प्रेम की भावना आज हर युवा के अंदर है, देश प्रेम की भावना आज हर युवा के अंदर है। मिट्टी पावन इतनी यहाँ पे झुकते यहाँ सिकंदर है, मिट्टी इतनी पावन यहाँ की झुकते यहाँ सिकंदर है। और कुछ फल सड़ जाने से पूरी मंडी बदनाम नहीं होती। हमने आज़ादी की दुल्हन ऐसी ही नहीं बिहाई है, हमने आज़ादी की दुल्हन ऐसे नहीं बिहाई है। खून की नदी बही और अपनी गर्दन तक कटवाई है, खून की नदी बही और गर्दन तक कटवाई है। गोरों के शासन में देखो कितने अत्याचार हुए, आम आदमी खास आदमी जो भी थे लाचार हुए। फांसी के तख्ते पर तब अशफाक खुशी में झूमा था, फांसी के तख्ते पर अशफाक खुशी में झूमा था। वीर भगत ने फांसी के फंदे को हंसकर चूमा था, वीर भगत ने फांसी के फंदे को हंसकर चूमा था। धन्यवाद। जय हिंद। कविता का नाम दिल में मौजूद है हिंदुस्तान। यह उन दिनों की बात थी जब चुनौतियों से भरी रात थी, यह उन दिनों की बात थी जब चुनौतियों से भरी रात थी, जब वीर जवानों ने संदेश भिजवाए, जब वीर जवानों ने संदेश भिजवाए थे। शहीद होकर अमर हो गए, शहीद होकर अमर हो गए, पर देश को आज़ाद करवाया। शहीद होकर अमर हो गए, पर देश को आज़ाद करवाया था। हाँ वही देश, हाँ वही देश जो गुलजार है, हाँ वही देश जो गुलजार है हवाओं में जिसके प्यार। हाँ यही देश जो गुलजार है हवाओं में जिसके प्यार है। छोटे बड़े सब अपने हैं, छोटे बड़े सब अपने हैं, यहाँ खुली आँखों में भी सब। छोटे बड़े सभी अपने हैं, यहाँ खुली आँखों में भी सपने हैं। यहाँ हर परिंदा आज़ाद है, यहाँ हर परिंदा आज़ाद है, यहाँ सभी भाषाओं का अनुवाद है। यहाँ हर परिंदा आज़ाद है, यहाँ सभी भाषाओं का अनुवाद है। हर बूंद में प्यास है, हर बूंद में प्यास है, हर रस में मिठास है। हर बूंद में प्यास है, हर रस्मों में भी उल्लास है। रंगमंच है, रंगमंच है खुशियों का, रंगमंच है खुशियों का और भविष्य का भी अंजाम है। रंगमंच है खुशियों का और भविष्य का भी अंजाम है। ज़्यादा है या थोड़ा, ज़्यादा है या थोड़ा ही सही, हर दिल में हिंदुस्तान है, हर दिल में हिंदुस्तान है। शुक्रिया।
मैं आज आप सबके समक्ष एक कविता प्रस्तुत करने जा रहा हूँ जिसे संजीवन मयंक जी ने लिखा है। ये कविता हमारे अंदर देशभक्ति के जो भाव है उसको प्रेरित करने के लिए उन्होंने ये लिखा है। और ये कविता ऐसे शुरू होती है कि आज तिरंगा फहराता है अपनी पूरी शान से, हमें मिली आज़ादी अपने वीर जवान से। आज़ादी के लिए हमारी लंबी चली लड़ाई है, लाखों लोगों ने अपनी जान गंवाई है। व्यापारी बनकर आए और छल से हम पर राज किया, व्यापारी बनकर आए और छल से हम पर राज किया। हमको आपस में लड़वाने की नीति उन्होंने अपनाई थी। हमने अपना गौरव पाया अपने स्वाभिमान से, आज़ादी हमें मिली अपने देश के वीर जवान से। गांधी, तिलक, सुभाष, जवाहर का प्यारा ये देश है, जियो और जीने दो का देता सबको संदेश है। गांधी, तिलक, सुभाष का ये एक प्यारा देश है, जियो और जीने दो का एक ही संदेश है। प्रहरी बनकर बड़ा हिमालय जिसके उत्तर द्वार पर हिंद महासागर दक्षिण में इसके लिए विशेष है। लगी गूंजने दसों दिशाएं वीरों के यशगान से, हमें मिली आज़ादी वीर जवानों से। हमें हमारी मातृभूमि से इतना मिला दुलार है, उसके आंचल की छैया से छोटा ये संसार है। हम न कभी हिंसा के आगे अपना शीश झुकाएंगे, सच पूछो तो पूरा विश्व ही हमारा परिवार है। आज तिरंगा फहराता है अपनी पूरी शान से, हमें मिली आज़ादी वीर शहीदों के बलिदान से। धन्यवाद। आज मैं आप सभी के समक्ष एक कविता प्रस्तुत करने वाली हूँ जो सुभद्रा कुमारी चौहान जी के द्वारा रचित है, जिसका शीर्षक है झांसी की रानी। सिंहासन हिल उठे, राजवंशियों ने भ्रिकुटी तानी थी, बूढ़े भारत में भी आई फिर से नई जवानी थी। गुमी हुई आज़ादी की कीमत सबने पहचानी थी, दूर फिरंगी को करने की सबने मन में ठानी थी। चमक उठी सन 57 की वह तलवार पुरानी थी, बुंदेले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। कानपुर के नाना की मुँह बोली बहन छबीली थी, लक्ष्मीबाई नाम पिता की वह संतान अकेली थी। नाना के संग पढ़ती थी वह, नाना के संग खेली थी, बर्छी ढाल कृपान कटारी उसकी यही सहेली थी। वीर शिवाजी की गाथाएं उसको याद ज़बानी थी, बुंदेले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। लक्ष्मी थी या दुर्गा थी वह स्वयं वीरता की अवतार, देख मराठे पुलकित होते उसकी तलवारों के बार। नकली युद्ध व्यूह की रचना और खेलना, खूब शिकार सैन्य घेरना, दुर्ग तोड़ना, यह थे उसके प्रिय त्योहार। महाराष्ट्र की कुल देवी उसकी भी आराध्य भवानी थी, बुंदेले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। हुई वीरता की वैभव के साथ सगाई झांसी में, ब्याह हुआ रानी बन आई लक्ष्मीबाई झांसी में। राजमहल में बजे बधाई खुशियाँ छाई झांसी में, सुगढ़ बुंदेलों सी गिरदावली सी आई थी वह झांसी में। चित्रा ने अर्जुन को पाया शिव से मिली भवानी थी, बुंदेले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। उदित हुआ सौभाग्य मुदित महलों में उजियारी सी आई, किंतु कालवती चुपके चुपके काली घटा दी। तीर चलाने वाले कर में उसे चूड़ियाँ कहाँ पाई, रानी विधवा हुई है विधि भी दया न आई। निस्संतान मरे राजा जी रानी शोक समानी थी, बुंदेले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी। इनकी गाथा छोड़ चले हम झांसी के मैदानों में, जहाँ खड़ी है लक्ष्मीबाई मर्द बनी मर्दानों में। लेफ्टिनेंट वॉकर आ पहुँचा, आगे बढ़ा जवानों में, रानी ने तलवार खींची युद्ध हुआ आसमानों में। जख्मी होकर वॉकर भागा उसको अजब हैरानी थी, बुंदेले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी। रानी एक शत्रु हो तेरे होने लगे बार पर बार, घायल होकर गिरी सी मिली उसको वीर गति पानी थी। बुंदेले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी।